जोहार झारखंड रांची ऑब्जर्वर में आपका स्वागत है। संवाददाता दीपक कुमार सिंह ने खबर दी है कि दुमका जिला के जरमुंडी से हथनंगा होते हुए दर्शनिया टिकर बासुकीनाथ जाने का रास्ता हाल पिछले 2 दिनों से हो रही लगातार बारिश ने कंवरिया पथ को नरक बना डाला है। ऊबड़ खाबड़ कीचड़ से सनी कांवरिया पथ पर हिचकोले लेते वाहनों को रेंग रेंग कर चलना श्रद्धालुओं को सुखद एवं धार्मिक अनुभूति कराने जैसा महसूस होता है। पूरा पथ कीचड़ से लथपथ एवं जगह जगह गड्ढे हो जाने के कारण दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। खराब सड़क के कारण लग्जरी वाहनों से आए भक्त दाएं बाएं हिचकोले लेते हुए कार पड़ाव तक पहुँचते हैं। श्रावणी मेला में श्रद्धालुओं की भीड़ को नियंत्रित करने एवं यातायात को सुगम बनाने के लिए पिछले वर्ष से ही सरकारी कवायद चल रही है। लाखों रुपये वारे न्यारे कर अस्थायी सड़क का निर्माण कराया जाता है। इस मार्ग में पड़ने वाले हथनंगा में सड़क पर जल जमाव की समस्या सालों भर बनी रहती है। उस पर इंद्रदेव की कृपा हो जाए तो वाहन क्या आदमी भी रेंग कर चलना शुरू कर देते हैं। पिछले 3 दिनों की बारिश कांवरियों से भरी गाड़ी को रेंग कर चलने के लिए विवश कर दिया है। जरमुंडी से हथनंगा होते हुए दर्शनिया टिकर तक कांवरियों के वाहनों को पहुंचने के लिए घंटों लग जाते हैं। रास्ता तो बना दिया लेकिन रास्ता में कोई रास्ता ठीक से बनाया नहीं है। व्यवस्था ना कुछ अच्छा है। हम लोग तो जा रहे इतना जो जा रहा है बाबा धाम का जितना है हम लोग का यात्री उनको को कितना परेशानी होकर जाना पड़ता है। हाँ गड्ढा इतना बाई चांस गाड़ी गिर गया तो कोई दुर्घटना हो सकता है। हम लोग तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। हर साल रास्ता बनाते हैं। 2 साल से रास्ता बन रहा है। इतना बड़ा बाबा धाम है हजारों यात्री निकाल दिया हम लोग सिलीगुड़ी दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट से हम लोग दार्जिलिंग से आए हैं लेकिन नहीं करते कोई भी हो रास्ता को तो ठीक करें। हम लोग बाबा धाम यहाँ पर आ गए हैं बाबा का दर्शन करने के लिए, लेकिन ये 2 साल से देखें जब यहाँ पर बाईपास जो रास्ता बनाया है तो प्रशासन को जो हम कंवरियों को जो यहाँ पर जो देखना चाहिए जो रास्ता का कोई सुविधा होना चाहिए। इतना कोटि यहाँ पर रुपये ये होता है बाबा धाम में ये सड़क का कोई व्यवस्था नहीं है न कुछ है। गाड़ी कभी पलटी खा सकता है। कोई भी कंवरिया रोड रास्ता ठीक से बनाया है इसको। सरकार को क्या मैसेज देना चाहते हैं? सरकार को मैसेज देना यही चाहते हैं कि सबसे बड़ा धाम है ये जोड़ी में सबसे बड़ा धाम है। हम चाहते